आज की मामूली खांसी वबाई मर्ज का सबब बन सकती है, इसे नजरअंदाज मत कीजिए। हर तरह की खांसी का बेहतर और मौसर इलाज प्रियस कफ सिरप। साइंसी तहकीक ने साबित किया है कि प्रियस कफ सिरप एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और कफ सप्रेसेंट जैसी खूबियों की वजह से खांसी का सबब बनने वाले बैक्टीरिया और वायरस का मुकम्मल खात्मा करता है। प्रियस कफ सिरप केमिकल अज्जा के मुज़र असरात और गुनूदगी से मुबर्रा है और ज़ियाबतीस के मरीज भी बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रियस कफ सिरप मेडोगेट ऑनलाइन फार्मेसी की कैश ऑन होम डिलीवरी की बेहतरीन सहूलत के साथ दस्तयाब है। तमाम अद्वियात बच्चों की पहुंच से दूर रखें। दवा डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें।